ना आभूषण सोने के न नगरी मुझे सजा कर दो। ना आभूषण सोने के न नगरी मुझे सजा कर दो। ना मैं मांग रही हूँ सम्मान, मुझे ढोल बजा कर दो। अरे ला सको तो जाओ मेरा सम्मान वापस ला कर दो। खड़ी हूँ किस दशा में देखो आर्यों के आवास में। आज हुआ वो ना हुआ था आज तक के इस धरती के इतिहास में। खड़ी है एक क्षत्रिय तुम्हारे सामने बनकर दासी एक, तिलक तुम्हारे मस्तक की बन गई है चरणों की वासी एक। और क्या हुआ अब मौन हो क्यों, और क्या हुआ अब मौन हो क्यों। बिक गए सम्मान तुम्हारे, छिन गया अधिकार तुम्हारा। देखो कैसे इन पशुओं ने आघात मुझ पर गंभीर किया। असहन मुझको पीर दिया, तुम्हारे नेत्रों के सामने ही चीर को मेरे चीर दिया। कृष्ण नहीं तुम पांचों अब मेरा अंश उठा कर दो। ला सको तो जाओ मेरा सम्मान वापस ला कर दो। दिया मुझको ईश्वर ने खुशियों का संसार दिया। विवाह के बंधन में बंधने का सिर्फ अर्जुन को अधिकार दिया। किंतु तुम्हारे वचन के कारण पांचों को अस्वीकार लिया। तब जाकर लोगों ने मुझे पांचाली का नाम दिया। किंतु हो गया आभास मुझे कि यहाँ चरित्रहीन कौन है। नारी के अपमान को देखकर भी यहाँ सब विद्वानों की जीभा मौन है। लगता था परिवार के संग खुशियों के फूल खिलेगा। क्या पता था हर लेगा मेरी ही लज्जा, ऐसा मुझे परिवार मिलेगा। नहीं पता था मेरे बलिदानों का ऐसा उपहार मिलेगा। जिस नारी को तुम दाव पर रखा है, जिस नारी को तुमने दाव पर रखा है, ये न समझो कि तुमने सिर्फ मेरे आत्मसम्मान को दिया धक्का है। अरे तुमने ही अपने ही चरित्र पर पाँव है रखा। सिर पर से अपना नपुंसकता का कलंक हटा कर दो। ला सको तो जाओ मेरा सम्मान वापस ला कर दो। हस्तिनापुर का मुकुट देखो धर्म धृत पर रस सज्जित है, किंतु नयन यहाँ झुके हुए हैं अपने कर्मों पे ही लज्जित हैं। मंत्री के पद पर बैठे विदुर को धर्म का ज्ञानी कहते हो, ऐसे ज्ञान की मौन जिह्वा को धर्म की हानि कहते हैं। मैं वंशज हूँ सुरबाहु की, मैं वंशज हूँ सुरबाहु की, अग्नि से मेरा जन्म हुआ। उदार नगरी पांचाल का मेरे जन्म से ही संपन्न हुआ। बदल गया कोमल कृतकाया जिसको मैंने स्पर्श किया। द्रौपद पिता मेरे जिसने मुझको मेरा नाम दिया। ज्ञाता युद्ध के कालों के वो परशुराम है जिन्होंने उनको शिक्षित किया। मेरा भाई अग्नि का अंश है, उसका देह विशाल है। कृपाण पे उसकी प्रतीक्षा करता वो द्रोणाचार्य का काल है। नेत्रों में नेत्र जिसके प्रतिशोध की अग्नि से लाल है। देखो सभा में हंसने वालों, मेरा भाई तुम्हारे प्राणों का काल है। चाहे तो भर दे सारा आंगन लहू से कौरव का, किंतु ऋण बह चुका है तुम सब पर मेरे गौरव का। लाकर मस्तक दुर्योधन का ऋण ये सब चुका कर दो। ला सको तो जाओ मेरा सम्मान वापस ला कर दो। न जाने नारी ने ऐसा कौन सा पाप गंभीर किया, न जाने नारी ने ऐसा कौन सा पाप गंभीर किया, जब चाहा चीर के उसको भरी सभा में चीर दिया। कहाँ गए वो ज्ञान, कहाँ गया वो विद्वान, अब कहाँ गई वो धर्म जिसका तुम करते हो गुणगान। नारी को पूज्य बताकर उसी का करते हो अपमान। मैं मौन रही नारी के, जब मौन रहे नारी के अपमान पर भी, तो आखिर क्यों तुम हर बार पुरुष होने का दावा करते हो। नर का ये शोषण तो, नारी का ये शोषण तो कलयुग तक होता जाएगा। आज तो कृष्ण आ गए, कलयुग में कौन आएगा। अगर मौन रही नारियां ऐसे ही कलयुग में, तो हर दुष्ट खुद को विजयी पाएगा। बाहर तो बच जाएंगी, पर घर में बैठे पशुओं से नारी को कौन बचाएगा। पर समझ न पाए नारी को ये व्यथा तो बड़ी निराली है, पर समझ न पाए नारी को ये व्यथा तो बड़ी निराली है। समझ क्यों नहीं रहे कि आखिर जो नारी दुर्गा है वही तो आखिर काली है। वो प्रेम भी कर सकती है, वो प्राण भी हर सकती है, दे सकती है जन्म तुम्हें, तुम्हारा संहार भी कर सकती है। और वचन है मेरा दुर्योधन, और वचन है मेरा दुर्योधन, तू चरणों में मेरे चित होगा। शकुनी कर्ण अश्वत्थामा तुम सबका अंत निश्चित होगा। निश्चित तुम्हारे हृदय के 100 टुकड़े हो जाएंगे, जब केश मेरे दुशासन के मैले रक्त से नहाएंगे। जितना मेरा अपमान का न्याय होने में विलंब होगा, उतनी ही शीघ्र यहाँ महाभारत का आरंभ होगा। तुम सबका कर्तव्य है ये, अब मुझको ये युद्ध जिता कर दो। ला सको तो जाओ मेरा सम्मान वापस ला कर दो। ला सको तो जाओ मेरा सम्मान वापस ला कर दो।